नमस्कार सभी को। जैसे कि आपको पता है कि ई ग्राम स्वराज में जब हम रिपेयर और मेंटेनेंस का वर्क का काम करते हैं तो वर्क स्टेज चेंज करने के दौरान एक मैसेज रिफ्लेक्ट होता है कि असेट आईडी कैन नॉट बी एम्प्टी। जनरली होता क्या है कि सॉफ्टवेयर ये मान के चलता है कि जो भी असेट जो भी काम रिपेयर और मेंटेनेंस के हैं उसके असेट्स ऑलरेडी बने हुए हैं। एक्चुअली होता भी यही है कि अगर आपने किसी का रिपेयर कराना किसी असेट का किसी का, तो दैट मीन्स वो ऑलरेडी बना हुआ है, बट जो कि हमारे एक्चुअली साइट पे आपने चढ़ाया नहीं है। क्योंकि हमारा ऑनलाइन काम काफ़ी लेट स्टार्ट हुआ, तो उससे पहले का कोई एसेट बनाया है उसको आपको रिफ्लेक्ट करवाना पड़ेगा। इन केस अगर आपने अभी रिपेयर एंड मेंटेनेंस का काम करना है तो आपको ये काम करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि डिस्ट्रिक्ट एडमिन को आपको रिक्वेस्ट करना पड़ेगी कि असेट रजिस्टर ओपन करवाएं। असेट रजिस्टर ओपन करवाने के पश्चात आपको वो आपको असेट रजिस्टर पे क्रिएट करना पड़ेगा। फिर आपको प्रोग्रेस रिपोर्टिंग में जाके उस वर्क स्टेज को चेंज करके जियो टैगिंग के लिए वहाँ पे मैप असेट करना पड़ेगा। जो आपने असेट क्रिएट किया होगा वो इससे लिंक हो जाएगा, तभी आपका वर्क स्टेज रिपेयर और मेंटेनेंस के केस में आपका चेंज होगा और वो जियो टैगिंग के लिए रिफ्लेक्ट होगा। बट जनरली ये देखने में आया कि जब आप असेट क्रिएट करते हैं तो उसके असेट कैटेगरी सब कैटेगरी वगैरह जो है आपके, जो आपने प्लान प्लस में असेट चलाया वर्क चलाया उसके असेट के डिटेल के साथ मैच होना ज़रूरी है। अदरवाइज़ वो आपको उस वर्क के अगेंस्ट ये असेट रिफ्लेक्ट नहीं कराएगा। तो आप उसको कहाँ से चेक करेंगे कि आपने जब प्लान प्लस में उस वर्क को क्रिएट किया था तो उसके असेट कैटेगरी फोकस एरिया सब कैटेगरी क्या क्या थे। तो उसको मैं आपको कुछ एक स्टेप्स के थ्रू बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले तो आपको जैसा पता है कि ईग्रा स्वराज साइट पे जाएंगे और फिर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे, नीचे आपके पास रिपोर्ट सेक्शन आता है। रिपोर्ट सेक्शन पे आप जाके प्लानिंग पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप क्या करेंगे, फिर से प्लानिंग पे एक बार क्लिक करेंगे और इस प्रकार का आपका प्लानिंग पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार का डिस्प्ले ओपन होगा। बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, इस पे आपने क्या करना, नंबर 3 पे जाके अप्रूव प्लान वाइज एक्टिविटी डिटेल पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का बॉक्स अपीयर होगा जिसमें प्लानिंग ईयर आप सेलेक्ट करेंगे और स्टेट सेलेक्ट करेंगे। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो इस प्रकार का 3 बॉक्स जो है कलर्ड बॉक्स अपीयर होंगे, डिस्ट्रिक्ट पंचायत, ब्लॉक पंचायत और विलेज पंचायत। जो भी जिस भी लेवल का ही काम था उस पर आप क्लिक करेंगे। हम क्या करेंगे क्योंकि पंचायत लेवल का है तो हम विलेज पंचायत इक्विवेलेंट पे आप क्लिक करेंगे इस बॉक्स पे और इस प्रकार का डिस्प्ले यहाँ पे ओपन होगा। और इस पे ब्लॉक्स दिया होगा, उसके आगे डिटेल दी होगी। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले कंसर्न ब्लॉक को आप स्क्रॉल डाउन करते हुए सिलेक्ट करेंगे। जैसे इस केस में हमने कुल्लू यानी कि भुंतर या कुल्लू ब्लॉक का लिया है तो हम कुल्लू ब्लॉक पे जाएंगे और उसके आगे जो ब्लू कलर में नंबर्स हैं उस पर आप क्लिक करेंगे। इस पंचायत के केस में यहाँ पे आगे कुल्लू ब्लॉक के आगे 88 है, इस पे आप क्लिक करेंगे और इस प्रकार उस ब्लॉक के अगर जितने भी पंचायतें सारे अपीयर हो जाएंगे। अब आप क्या करेंगे, सर्च करेंगे उस पंचायत को। जैसे सपोज को हमने बुशौना चेक करना है तो बुशौना पंचायत के आगे जाएंगे और व्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे व्यू पे क्लिक करेंगे इस प्रकार का एक नया विंडो अपीयर होगा जिसमें सारे वर्क्स जो है उस पंचायत के उस कंसर्न ईयर के जो इस पे अपीयर हो जाएंगे। तो आपको जैसे एक्टिविटी कोड आपको पता होगा तो आप, क्योंकि यहाँ बहुत सारे वर्क्स हैं तो इजी होगा कि अगर आप कंट्रोल एफ करके उसको फाइंड करेंगे, बटन आप दबाएंगे कंट्रोल एफ और राइट साइड पे इस प्रकार का ब्लैक एक बॉक्स ओपन होगा, इस पे आप एक्टिविटी कोड डालेंगे तो आप फट आपसे एकदम से आपको वो वर्क आपको हाईलाइट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे एक्टिविटी नंबर 21 वाला ये वर्क है तो इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसी वर्क के अगेंस्ट जो डिटेल्स है प्लान प्लस में डाला हुआ प्लानिंग सेक्शन में वो अपीयर होगा। एक्टिविटी डिटेल्स, फंड डिटेल्स, टेक्निकल अप्रूव और फर्दर जो भी इसको डिटेल्स दी है, फिजिकल इवन एक्सपेंडिचर डिटेल्स भी यहाँ पे अपीयर होगी। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले एक्टिविटी डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। एक्टिविटी डिटेल्स पे जैसे आप क्लिक करेंगे इस प्रकार यहाँ पे बॉक्स अपीयर होगा जिसपे
दो सेक्शन बनेंगे। ऊपर आपका क्या है, जैसे मैं देख रहा हूँ यहाँ पे, आप भी इस पे आपको भी दिख रहा है एक्टिविटी कोड, और उसके एक्टिविटी कोड का नाम क्या है, डिस्क्रिप्शन क्या है, इवन थीम भी यहाँ पे अपीयर हो रहा है। एक्टिविटी टाइप पब्लिक वर्क्स है, और पंचायत का नाम, लोकल बॉडी, फाइनेंशियल ईयर कौन है, और फोकस एरिया इसको आप चेक करेंगे प्रॉपरली। फोकस ईयर, एरिया, रोड, एक्टिविटी स्टेटस, एक्टिविटी कॉस्ट कितना है, और आउटपुट टाइप असेट है कि सर्विस है, वो भी आपको यहाँ से शो हो जाएगा। और इस प्रकार और नीचे वाले बॉक्स में एक्टिविटी असेट डिटेल्स में आपको क्या है, असेट टाइप, असेट कैटेगरी, असेट सब कैटेगरी, इसको आप नोट डाउन करेंगे और इसको आप चेक करेंगे। कवरेज एरिया, इसके अलावा असेट नंबर कितना है, यूनिट कॉस्ट भी आपको दिखाएगी, असेट लोकेशन भी यहाँ दिखाएगी। तो असेट एक्टिविटी असेट डिटेल्स को आप नोट डाउन करेंगे, और इसके अकॉर्डिंग ही असेट रजिस्टर पे जाके जब आप असेट क्रिएट करेंगे तो ये वाले असेट टाइप, कैटेगरी और सब कैटेगरी को लेंगे और इसे मैच करेंगे। अगर इसके अकॉर्डिंग आप असेट क्रिएट करेंगे तभी आपका वर्क स्टेज चेंज करने के दौरान उस वर्क के अगेंस्ट वो वर्क आपका रिफ्लेक्ट होगा, और आप उसे मैप कर सकते, और इसके बाद जियो टैगिंग के लिए वो रिफ्लेक्ट होगा। थैंक यू।